أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تجعلوا بيوتكم قبورا إن البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة لا يدخله الشيطان أو كما قال صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر آمین یا رب العالمین۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اپنے گھروں کو قبرستان مت بناؤ۔ پھر آپ نے مزید فرمایا کہ بے شک جس گھر میں سورۃ البقرہ پڑھی جاتی ہے اس میں شیطان داخل نہیں ہوتا۔ یہ حدیث میں نے آپ کو ایک تو سورۃ البقرہ کی فضیلت کے حوالے سے سنائی ہے اور دوسرے آپ نے ترجمے پہ غور کیا ہوگا کہ میں نے ترجمہ کیا ہے جس گھر میں سورۃ البقرہ پڑھی جاتی ہے۔ تو آج کا جو ہمارا ٹاپک ہوگا وہ ہوگا جی فعل مجھول۔ انشاءاللہ تعالیٰ آج ہم فعل مجھول شروع کریں گے۔ جی آپ سوچ رہے ہوں گے کہ فعل کی دو اقسام ہمیں بتائی گئی تھی کہ فعل یا تو ماضی ہوگا یا مضارع، لیکن اس کے بعد پھر ہم نے فعل متعدی بھی پڑھ لیا، فعل لازم بھی پڑھ لیا، پھر فعل امر پڑھ لیا، فعل نہیں پڑھ لیا، آج ایک نیا فعل آپ کے سامنے آ گیا ہے فعل مجھول۔ تو اصل میں فعل کی تقسیم جو ہے مختلف اعتبارات سے کی گئی ہے۔ زمانے کے اعتبار سے فعل کی دو قسمیں ہی ہیں عربی زبان میں، فعل ماضی اور فعل مضارع، یہ زمانے کے اعتبار سے تقسیم ہے۔ مفعول کے ہونے یا نہ ہونے کے اعتبار سے بھی فعل کی دو قسمیں ہیں، فعل لازم اور فعل متعدی۔ یعنی فعل لازم ایسا فعل جس کا مفعول نہیں آتا، اور فعل متعدی ایسا فعل جس کا مفعول آتا ہے۔ تو وہ مفعول کے ہونے یا نہ ہونے کے اعتبار سے تقسیم تھی۔ پھر اس کے بعد فعل امر ہم نے پڑھا ہے، یہ حکم دینے کے لیے گرامر والوں نے الگ سے یہ ایک فعل جو ہے وہ بنا لیا، اسی طرح فعل نہیں بھی آ گیا۔ آج جو یہ تقسیم ہم فعل کی پڑھیں گے، جس میں پہلی قسم آپ کے سامنے ہے یہ فعل مجھول کی، یہ کس اعتبار سے ہوگی؟ یہ ہوگی فاعل کے مذکور ہونے یا نہ ہونے کے اعتبار سے۔ اب یہ تھوڑی سی ذرا گفتگو مشکل ہوتی جا رہی ہے، تو میں آسان لفظوں میں بیان کرتا ہوں کہ فعل مجھول کہتے کسے ہیں۔ فعل مجھول کہتے ہیں اصل میں جی پیسیو وائس کو، پیسیو وائس۔ اب آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ پیسیو وائس انگریزی میں آپ پڑھ چکے ہیں، اور ہمارا طریقہ کار جو تھا وہ یہی تھا کہ سیکھی ہوئی زبان کی مدد سے ہم نے عربی زبان کے رولز قواعد سمجھ کر اس زبان کو سیکھنا ہے۔ تو پیسیو وائس آج ہم شروع کریں گے۔ اس سے یہ ثابت ہوا کہ ہم اس سے پہلے جو فعل پڑھتے رہے ہیں وہ ایکٹیو وائس تھا، تو گویا پیسیو وائس کا اپوزٹ ایکٹیو وائس، اور ایکٹیو وائس کو گرامر کی اصطلاح میں کیا کہا جائے گا وہ بھی نوٹ کر لیں۔ ایکٹیو وائس کو کہا جائے گا جی فعل معروف، یا ایک اس کا نام اور ملتا ہے فعل معلوم۔ فعل معلوم یا فعل معروف جسے آپ ایکٹیو وائس کہتے ہیں۔ ظاہر بات ہے جب آپ گرامر پڑھ رہے ہیں تو ایک زبان میں جب کوئی رول استعمال ہوتا ہے تو دوسری زبان میں بھی اس کی مناسبت سے رول ضرور موجود ہوگا۔ اگر انگریزی میں ایکٹیو وائس ہے، پیسیو وائس ہے، تو عربی زبان میں بھی ایکٹیو وائس اور پیسیو وائس ضرور ہوگا۔ ٹھیک، اب میں ٹرمینالوجی ذکر کرنے کے بعد بالکل آسان الفاظ میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں۔ تو پہلی بات جو آپ نے ذہن میں رکھنی ہے وہ یہ کہ جو آج ہم فعل شروع کر رہے ہیں یہ فعل مجھول ہے، یعنی پیسیو وائس ہے، اور اس کے اگینسٹ جو فعل ہم پڑھ چکے ہیں وہ ہمارا فعل معروف یا فعل معلوم تھا جسے ایکٹیو وائس کہا جاتا ہے۔ اب چونکہ آپ ماشاءاللہ اردو میں ایکٹیو پیسیو وائس جانتے ہیں، انگریزی میں ایکٹیو وائس پیسیو وائس جانتے ہیں، تو میں اردو کا ایک جملہ آپ کے سامنے لکھتا ہوں اور اس کے بعد اسے انگریزی میں ہم لے کے آئیں گے، پھر عربی کی طرف آتے ہیں۔ تو ان شاء اللہ تعالیٰ پانچ منٹ میں ایک کانسیپٹ آپ کو 100% کلیئر ہو جائے گا ان شاء اللہ تعالیٰ۔ جی میں جملہ لکھ رہا ہوں اردو میں کہ زید نے
حامد کی مدد کی، زید نے حامد کی مدد کی. اب ایک اور جملہ لکھ رہا ہوں، حامد کی مدد کی گئی، زید نے حامد کی مدد کی اور حامد کی مدد کی گئی. پہلا جملہ آپ کا ایکٹیو وائس ہے، دوسرا جملہ آپ کا پیسیو وائس ہے. ذرا تھوڑا سا غور کریں دونوں جملوں میں فرق کیا ہے. کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ ایکٹیو وائس سے پیسیو وائس کیسے ہو گیا؟ تھوڑا ذرا غور کریں. پہلے جملے میں زید نے حامد کی مدد کی، اس میں فعل موجود ہے مدد کی، فاعل بھی موجود ہے اور مفعول بھی ہے، ٹھیک ہو گیا. تو یہی ڈیفینیشن ساتھ نوٹ کر لیجئے کہ ایسا فعل جس کا فاعل مذکور ہو، ایسا فعل جس کا فاعل مذکور ہو، مذکور مین ذکر کیا گیا ہو، بتایا گیا ہو، اس کو فعل معروف یا فعل معلوم یعنی ایکٹیو وائس کہا جاتا ہے. اور دوسرے جملے میں غور کریں، دوسرے جملے میں لکھا گیا حامد کی مدد کی گئی. اب اس جملے میں کیا ہوا ہے؟ فاعل مذکور نہیں ہے. پہلے جملے کو سامنے رکھیں گے تو بات سمجھ میں آئے گی نا کیا فرق ہے. دوسرے جملے میں فاعل مذکور نہیں ہے، صرف یہ بتایا گیا کہ حامد کی مدد کی گئی، فاعل مذکور نہیں ہے. تو ایسا فعل جس کا فاعل مذکور نہ ہو، ایسا فعل جس کا فاعل مذکور نہ ہو، ذکر نہ کیا گیا ہو، اس کو فعل مجھول یا پیسیو وائس کہا جائے گا. کلیئر ہوگی یہ بات؟ تو فاعل کے مذکور ہونے یا نہ ہونے کے اعتبار سے عربی زبان میں فعل کی دو قسمیں، ایک فعل معروف یا معلوم اور دوسری فعل مجھول. فعل معروف کسے کہیں گے؟ جس میں آپ کو فاعل ذکر کیا گیا ملے، ٹھیک ہے، چاہے وہ ظاہر ذکر کیا گیا ہو یا ضمیر کی صورت میں ذکر کیا گیا ہو. مثلا یہ بھی ہو سکتا تھا کہ اس نے حامد کی مدد کی، تو اس میں بھی فاعل ضمیر کی صورت میں مذکور ہے، ٹھیک ہے. لیکن جب میں نے کہا کہ حامد کی مدد کی گئی تو اب فاعل مذکور نہیں ہے، صحیح. اس کو پھر گرامر والے کچھ یوں کہہ دیتے ہیں کہ ایسا فعل جس میں فعل کی نسبت فاعل کی طرف ہو، فعل کی نسبت فاعل کی طرف ہو، وہ فعل معروف ہوتا ہے، اور ایسا فعل جس میں فعل کی نسبت مفعول کی طرف ہو اسے فعل مجھول کہتے ہیں. یہ ذرا میں نے ان کی بھی ڈیفینیشن آپ کے سامنے رکھ دی. تو بہرحال سمپل آپ نے یہ سمجھنا ہے کہ ایسا جملہ فعلیہ جس میں فاعل مذکور ہو، چاہے ضمیر کی صورت میں ہو چاہے ظاہر ہو، اسے آپ نے فعل معروف فعل معلوم ایکٹیو وائس کہنا ہے. اور ایسا جملہ جس میں فاعل مذکور نہ ہو، ٹھیک ہے، اور مفعول آ رہا ہو، صرف مفعول آ رہا ہو، اسے آپ نے پیسیو وائس کہنا ہے. اب اس کو ذرا انگریزی میں ٹرانسلیٹ کریں جی. جی زید نے حامد کی مدد کی، کیا انگریزی ہوگی اس کی؟ زید helped حامد. جی حامد کی مدد کی گئی، حامد was helped، ٹھیک ہے نا. یعنی اس کی ٹرانسلیشن میں کروا رہا ہوں نا، یہ نہیں کہہ رہا کہ زید helped حامد کو پیسے وائز میں کنورٹ کریں. اگر میں کہتا کہ زید helped حامد اس کو پیسے وائز میں چینج کریں تو آپ کہتے ہیں حامد was helped بائی زید. تو بات اگر آپ اس طرح کر لیتے تو دونوں کا ترجمہ ایک ہی تھا، ایک بات ایکٹیو وائس میں کی گئی تھی، ایک پیسیو وائس میں کی گئی تھی. یعنی اگر آپ کہتے ہیں کہ حامد واز ہیلپ بائی زید تو فائل تو آ گیا، اس میں فائل کا تو پتہ چل گیا نا، جبکہ پیسیو وائس ہوگا ہی وہ فیل جس میں فائل کا ذکر نہیں کیا جائے گا، ٹھیک ہے نا. یعنی اس میں آپ کو پتہ چل رہا ہے کہ حامد کی مدد کس نے کی ہے، نہیں پتا، صرف آپ نے بتا دیا جی حامد کی مدد کی گئی. جیسے ہم اردو میں بولتے ہیں جی گرمی آنے والی ہیں، تو ہم کہتے ہیں گرمیوں میں آم کھائے جاتے ہیں، گرمیوں میں آم کھائے جاتے ہیں. کون کھاتا ہے آم؟ کون کھاتا ہے؟ انسان ہی کھاتا ہے نا. آپ کو پتا ہے گدھے آم نہیں کھاتے، کیوں لگا سر؟ گدھے آم نہیں کھاتے نا، بالکل. تو یہ انڈرسٹوڈ ہے فائل، یعنی فائل کو ذکر نہ کرنے کی کیا کیا وجوہات ہو سکتی ہیں، یہ ایک الگ بحث ہے.
फाइल इतना कॉमन होता है कि जिक्र करने की जरूरत ही नहीं। मैं कहता हूं कि इंसान को कमजोर पैदा किया गया, इंसान को कमजोर पैदा किया गया। अब इंसान को किसने पैदा किया, सब जानते हैं, अल्लाह ने, तो जरूरत भी नहीं है जिक्र करने की फाइल को। ठीक है, मैंने कहा गर्मियों में आम खाए जाते हैं तो आम जाहिर बात है, जैसे समझ के गधे आम नहीं खाते तो इंसान ही आम खाते हैं, तो अंडरस्टूड है कि फाइल क्लियर है। एक वजह यह होती है कि आपको फाइल का पता ही नहीं होता, बाज़ औक़ात आपको फाइल का पता ही नहीं होता। आप कहते हैं जी हमारे साथ वाले घर में चोरी हो गई, हमारे साथ वाले घर की गाड़ी चोरी हो गई। अब चोरी करने वाला कौन है पता ही नहीं आपको, तो फाइल के जिक्र ना करने की मुख्तलिफ वजूहात हो सकती हैं। नंबर एक, फाइल इतना क्लियर होता है कि जिक्र करने की जरूरत नहीं है। दूसरी, आपको फाइल पता ही नहीं होता कौन है। और तीसरी वजह यह हो सकती है कि आप फाइल को जिक्र करना ही नहीं चाहते, आप खुद नहीं चाहते जिक्र करना। तो यह अलग बात है कि फाइल के जिक्र ना करने की कौन कौन सी वजूहात हो सकती हैं। तो बहरहाल आप बस सिर्फ कॉन्सेप्ट पहले क्लियर कर लें, फिर उसके बाद इंशाल्लाह आगे चलते हैं जी। अंडरस्टूड बेशक हो, लेकिन आपने जिक्र नहीं किया अगर, ठीक है, तो वो पैसिव वॉइस में चला जाएगा। ठीक हो, यानी जब जुमले में फाइल आपने मेंशन कर दिया, चाहे एज ए नाउन किया है चाहे एज ए प्रोनाउन किया है, तो वो एक्टिव वॉइस होगा। अगर फाइल आपने मेंशन किया नहीं, चाहे अंडरस्टूड हो, सही है, तो वो पैसिव वॉइस में चला जाएगा। ठीक है, आपको पता है कि हामिद की मदद की गई, जैद ने की थी, पता था आपको, आपने देखा था मदद करते हुए, अंडरस्टूड हो गया ना कि जैद ने किया, लेकिन आपने जब जुमला बोला कि हामिद वाज हेल्प, तो ये पैसिव वॉइस ही कहलाएगा, ये एक्टिव वॉइस नहीं होगा। क्लियर हो गया जी। अच्छा जी, तो देखिए आप अंग्रेजी का कॉन्सेप्ट वो क्लियर कर लें कि यहां तक ही पैसिव वॉइस होगा जी, हामिद वाज हेल्प्ड। अब हम आ रहे हैं जी अरबी में पैसिव वॉइस कैसे बनाएंगे। इन दोनों जुमलों की हम अरबी करेंगे। यहां पर सिर्फ एक नुक्ता जो है वो नोट कर लें कि फेल मजहूल सिर्फ उसी फेल का बनेगा जिसका मफूल आता है। फेल मजहूल सिर्फ मुतअद्दी अफाल से बनेगा, और मुतअद्दी अफाल कौन से होते हैं, ऐसे अफाल जिनका मफूल आया करता है। ठीक हो गया ना, अगर मफूल ही नहीं आता तो उसका फिर पैसिव वॉइस नहीं बनेगा, ये ज़हन में रखिएगा, सही है ना। मसलन मैं कहता हूं जी, अंग्रेजी में मैं कहता हूं कि आई वेंट, इसका पैसिव वॉइस बनेगा, नहीं बनेगा ना। तो वेंट का इक्विवेलेंट वर्ड क्या है अरबी में, ज़हबा। ज़हबा एक लाजिम फेल है, समझ आ गई ना बात। पहला जुमला है जी ट्रांसलेट करें, जैद ने हामिद की मदद की, क्या अरबी होगी इसकी जी हसन, क्या अरबी होगी, नसरा ज़ैदुन हामिदन। क्लियर हो गया। अब आप देखें, इससे पैसिव वॉइस बनाना चाहते हैं कि हामिद की मदद की गई, नसरा ज़ैदुन हामिदन में। अब आप जो जुमला बनाएंगे उसमें आप जैद को मेंशन नहीं करेंगे, फाइल को मेंशन नहीं करेंगे। यहां किया आपने, नहीं किया ना, आपने क्या किया, जैद हेल्प हामिद, आपने हामिद को उठाया। यानी अंग्रेजी में जो हमें तरीका सिखाया जाता था कि आप ऑब्जेक्ट को उठाएं और सब्जेक्ट की जगह पे ले जाएं, और सब्जेक्ट को उठाएं ऑब्जेक्ट की जगह पे ले जाएं बाई लगाकर, एक काम ये करें और दूसरा वर्ब चेंज कर दें। यानी अब जरा इस जुमले में देखिए, इसको हमने पैसिव वॉइस कैसे बनाया, ऑब्जेक्ट को हमने लिया, सब्जेक्ट की जगह दे दी, और साथ दूसरा काम क्या किया, फेल बदल दिया, फेल बदल दिया। तो अरबी में भी हम यही दो काम करेंगे जी, एक्टिव वॉइस से पैसिव वॉइस बनाने के लिए दो काम कौन कौन से, कि जो मफूल है, जो ऑब्जेक्ट है, उसे फाइल का स्टेटस दे देंगे। स्टेटस समझ रहे हैं ना, फाइल का स्टेटस क्या है, रफा। फाइल का स्टेटस क्या है, रफा। अंग्रेजी में सब्जेक्ट पहले आता है ना, लेकिन पैसिव वॉइस में ऑब्जेक्ट आपका पहले आ जाता है, तो गोया वो फाइल का सब्जेक्ट का स्टेटस ले लेता है। तो अरबी में भी हमने यही कहना है, जो मफूल है उसे हमने फाइल का स्टेटस दे देना है, यानी उसे हमने हालत रफा में ले जाना है। पहला काम साथ साथ ही शुरू करें तो जुमला में बना देता हूं, हामिद मफूल था, उसे हमने बना दिया जी हामिदुन, एक काम हो गया, मफूल को हमने फाइल का स्टेटस दे दिया। दूसरा काम हेल्प था, उसको आपने वाज हेल्प में चेंज कर दिया, यानी वर्ब चेंज कर दिया। तो दूसरा काम हमने करना है, ये जो नसरा फेल है इसको हम तब्दील कर देंगे। अब इसको तब्दील कैसे करेंगे, क्या करेंगे, ये अब मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि जब मजहूल आपको बताया गया तो मजहूल अब दो तरह का होगा, माजी मजहूल भी होगा और मुजारे मजहूल भी होगा। तो ये माजी मजहूल अब मैं बनाने लगा हूं, क्योंकि नसरा माजी का सीगा है
तो माजी मजहूल बनाने का रूल मैं आपको बता दूं जी, रूल क्या है, स्टेप्स क्या हैं, नोट कर लें जी। माजी मजहूल बनाने का तरीका, हेडिंग दे लें, माजी मजहूल बनाने का तरीका। फेल माजी मारूफ के पहले सीखे को पकड़ना है आपने। पहला सीखा नसर ही है ना, नसर पहला सीखा लेना है। पहले सीखे के आखिरी हर्फ, स्टेप नंबर वन बता रहा हूं, पहले सीखे के आखिरी हर्फ को आपने छेड़ना नहीं है। स्टेप नंबर वन, पहले सीखे के आखिरी हर्फ को छेड़ना नहीं, यानी मैं पहला सीखा एज इट इज लिख देता हूं जी आपके सामने। नसरा है ना, नसरा लिखा हुआ है। पहला स्टेप है जी आखिरी हर्फ को छेड़ना नहीं, ओके, आखिरी से पहले वाले को छोड़ना नहीं। स्टेप नंबर दो, आखिरी से पहले वाले को छोड़ना नहीं। छोड़ना नहीं क्या मतलब, उसकी हरकत लाजिमन बदलनी है, उसकी हरकत लाजिमन बदलनी है। और कौन सी हरकत कर देनी है, जेर कर देनी है जी। स्टेप नंबर तीन, ये दो काम करने के बाद बाकी जितने भी हरकत वाले हरूफ होंगे, ये दो काम करने के बाद बाकी तमाम हरकत वाले हरूफ की हरकत पेश से बदल देनी है। स्टेप नंबर तीन, फिर मैं दोहराता हूं जी तीन स्टेप्स। आप फेल मारूफ से फेल मजहूल बनाना चाहते हैं तो आपके पास जो पहला सीखा है, सीखा नंबर वन है, उसके आखिरी हर्फ को आपने छेड़ना नहीं है, एज इट इज रहने देना है। उससे पहले वाले को छोड़ना नहीं है, यानी उसे लाजमन बदलना है। उसकी हरकत जो भी होगी आपने जेर लगानी है उस पर। दो स्टेप्स हो गए, तीसरा स्टेप, बाकी जितने भी हरकत वाले हरूफ होंगे, पीछे जितने भी हरकतें आपको नजर आए, सब हरकतों को पेश हरकतों से बदल दें। तो ये बन गया जी नुसरा हामिदुन, नुसरा हामिदुन। तो अब इसका तर्जुमा होगा जी, हामिद की मदद की गई, नुसरा हामिदुन, हामिद की मदद की गई। उमर ने सवाल किया जी कि अगर आखिरी से पहला हर्फ जेर ही हो तो फिर क्या करना है, वो भी मैं एक जुमला करवा देता हूँ, फिर इनसे ये खुद ही करेंगे इंशाल्लाह ताला। जी उमर, जुमला है मेरे पास अरबी में, इब्राहिम ने पानी पिया, मैं चाहता हूँ इससे पैसे वैसे बनाए। पहला काम क्या करना है, इब्राहिम को जिक्र नहीं करना क्योंकि फाइल है, पैसे वाइस वही फेल होगा जिसमें फाइल मजकूर नहीं होगा, तो इब्राहिम को आपने जिक्र नहीं करना, ओके। इसे सर्कल कर लें, मफूल जो है उसे फाइल का स्टेटस दे देना है, अलमा को क्या कर देना, अलमा उ। अब फेल चेंज करना है, शीन राबा वही लफ्ज लिख लें, आखिरी हर्फ को छेड़ना नहीं, पिछले को छोड़ना नहीं, ठीक है। आपको जेर नजर आ रहा है, आप मिटाएं फिर जेर लगाएं, सही है ना, ताकि पता चले कि आपने रूल अप्लाई किया है, सही है ना, रूल अप्लाई करना है। और बिल्कुल जी, और पीछे पेश देनी है, तो जुमला बन गया जी शुरी बलमाऊ, पानी पिया गया, पानी पिया गया। ये था जी आपका सिंपल सा पैसिव वाइस, यानी दोनों तरीके इन एग्जांपल्स में सामने आ गए। आप एक्टिव वाइस से पैसिव वाइस बनाना चाहते हैं तो कैसे तरीका करना है, और अगर आपके पास उर्दू में जुमला आ गया पैसिव वाइस का कोई लिखा हुआ तो उसे आपने ट्रांसलेट कैसे करना है। क्लियर हो गया। मसलन अब मैं आपके सामने एक जुमला बोलता हूँ जी, आपने पहचानना है कि वो जुमला जो है वो एक्टिव वाइस है या पैसिव वाइस है। अरबी में लिखूंगा, आप जरा पहचाने उसे बताएं जी। करा आ अन्नासु अल कुराना, एक्टिव वाइस है, कैसे पता चला आपको एक्टिव वाइस है, फाइल मजकूर है, फाइल को देखें, आप फेल को ना चेक करें पहले, फाइल देखें, फाइल है बिल्कुल है, एक्टिव वाइस है। तर्जुमा करें क्या है, लोगों ने कुरान पढ़ा, लोगों ने कुरान पढ़ा। अब आपके पास सामने उर्दू जुमला आ गया, लोगों ने कुरान पढ़ा। अब मैं आपको कहूं इस उर्दू जुमले का पहले पैसिव वॉइस बनाए, कुरान पढ़ा गया, लोगों को जिक्र नहीं किया ना आपने, तो अरबी में भी आपने क्या कहना है, लोगों को जिक्र नहीं करना, सबसे पहले अल कुरान को क्या करना है, रफा में ले जाना अल कुरानू, और करा फेल की डाई बदल देनी है,
आखिरी को छेड़ना नहीं, पिछले को छोड़ना नहीं, और पीछे पेश लगा देनी है। तो जुमला बन गया जी कुरियल कुरानु, कुरियल कुरानु, कुरान पढ़ा गया। ठीक हो गया जी। ये था अरबी से, यानी अरबी एक्टिव वॉइस से पैसिव वॉइस। अब मैं सिंपल एक जुमला बोलता हूं उर्दू में, मैं कहता हूं इंसान को मट्टी से पैदा किया गया, इंसान को मट्टी से पैदा किया गया। अब जरा थोड़ा सा गौर करें, पैदा किया गया एक्टिव वॉइस नहीं है ये। आपको उर्दू, इतनी उर्दू आपको माशाल्लाह अच्छी है कि आपको पता चल जाता है कि कहां एक्टिव वॉइस है कहां पैसिव वॉइस है, और दूसरे आपको पता भी चल रहा है कि फाइल का जिक्र ही नहीं है। इंसान को पैदा करने वाला कौन है? अल्लाह। फाइल जिक्र नहीं है तो क्या करना है जी? पहले, सबसे पहले जो मफूल है वो कौन था? इंसान। इंसान को लाए हालत रफा में, अल इंसानो, क्योंकि हम फेल मजहूल पढ़ रहे हैं ना। फेल मजहूल मीन जुमला फेल ही होगा, तो फेल शुरू में ही आएगा, यानी ऐसा जुमला जो फेल से शुरू हो, से जुमला फेलियर कहते हैं ना। तो अब पैदा किया गया, पैदा करने के लिए क्या लफ्ज है जी? खला का। इस पे पहले रूल्स अप्लाई करें, आखिरी को छेड़ा नहीं, पिछले को छोड़ा नहीं, खुलिकल इंसानु, और मट्टी से ये जार में जरूर मुतालिक है जुमला फेलियर में। ये एक्टिव वॉइस में भी आएगा, पैसिव वॉइस में भी आएगा, जहां जी चाहेगा आएगा। सिर्फ फर्क ये होगा कि एक्टिव वॉइस में फाइल मस्कूर होगा और पैसिव वॉइस में फाइल मस्कूर नहीं होगा। तो खुलिकल इंसानु मिनत्तीनी, मट्टी से पैदा किया गया। क्लियर हो गया जी? तो ये था जी आपका मजहूल। अगर कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया तो ये था माजी मजहूल, और अब मैं आपको मुजारे मजहूल करवाता हूँ जी। क्लियर हो गया जी? तो कोई क्वेश्चन है तो कर लें, ताकि फिर मैं बाकी जो है वो आपके सामने फेल मुजारे मजहूल उसकी एग्जाम्पल्स करता हूँ, उसके बनाने का तरीका लिखता हूँ, और वो जो हदीस मैंने आपको सुनाई है वो भी बोर्ड पे लिखता हूँ, और आप खुद पहचानेंगे इंशाल्लाह ताला उसका तर्जुमा करेंगे। लेकिन इससे पहले एक बात, यहाँ पर ग्रामेटिकली आप जुमला फेलियर के जो पार्ट्स हैं उनको ज़रा समझ लें। देखिए जी, जब आपने कहा था नसरा जैदुन हामिदन, तो नसरा फेल था, जैदुन फाइल और हामिदन मफूल। अब आपने ये काम करना है कि नसरा फेल के साथ लिख देना है फेल मारूफ, क्योंकि अब आप और जान चुके हैं, अब आपको पता है फेल कौन सा है, मालूम है या मजहूल है। तो आप कहेंगे नसरा फेल मारूफ, जैदुन फाइल, हामिदन मफूल। जब आपने कहा नुसरा हामिदुन, अब इसका ग्रामेटिकल एनालिसिस कैसे करना है? नुसरा फेल मजहूल, नुसरा फेल मजहूल, और जो हामिदुन है, अब जरा इसकी पोजीशन देखें, ये क्या है? पिछले जुमले में ये मफूल था और यहां आ गया रफा में, रफा में होता है फाइल। अब था ये मफूल, फाइल भी नहीं है, रफा में भी आया है, तो बड़ी सिचुएशन खराब होगी। अब इसे हम क्या कहें, क्या दर्जा दें? तो ग्रामर वाले इसका नाम रखते हैं जी, अब हामिद को जो ग्रामेटिकली कहा जाएगा ना, जो रफा में आ रहा है, ग्रामर वाले इसको नाम देते हैं जी मफूलुन, ऐसा मफूल, नहीं मफूलुन मालम युसम्मा फाइलुहु, ये इसका नाम है जी। अच्छा, मफूलुन मालम युसम्मा फाइलुहु, ऐसा मफूल जिसका फाइल जिक्र ना किया गया हो, जिसके फाइल का नाम ना लिया गया हो। अब ये इतना लंबा नाम है मफूलुन मालम युसम्मा फाइलुहु, तो इसका आसान नाम भी उन्होंने हमारे जैसों के लिए रख दिया कि अब हामिद को ग्रामेटिकली नायब फाइल कह दिया जाएगा। ठीक है, तो इसका नाम हो गया जी नायब फाइल, यानी फाइल था नहीं तो उसकी जगह पर मफूल आ गया, और चूंकि इसने उसी फाइल का स्टेटस ले लिया तो फाइल तो बना नहीं है, है उच्चिर मफूल, सही है, तो इसको बस वो दरमियाना सा स्टेटस दे दिया कि नाय फाइल है, ये काय मकाम फाइल, सही है, तो इसको नाय फाइल ग्रामेटिकली लेंगे। तो नाय फाइल का आपको पता चलेगा फेल मजहूल में, और फाइल का आपको पता चलेगा फेल मारूफ में। तो अब इस जुमला फेलिया के जो पार्ट्स होंगे ना,
वो ये होंगे कि फेल और नाइब फाइल। तो गोया आपको ये भी पता चला कि नाइब फाइल जो है ये भी हालत रफा में होता है और एक्चुअली ये मफूल होता है, ठीक है, जिसे फाइल की गैर मौजूदगी में फाइल का स्टेटस दे दिया जाता है। ठीक हो गया ना, बिल्कुल वही सही है ना, यहाँ माशाल्लाह सब समझते हैं, बड़े जहीन स्टूडेंट्स हैं। यानी मैं वही कहता हूँ अप्लाई किया करें, अरबी जिंदा जुबान है तो अपने माहौल पे अपने माशरे पे अप्लाई करेंगे तो सारे रूल्स आपको समझ में आ जाते हैं कौन क्या है और क्या नहीं है। अच्छा, अब अगर मैं आपसे यही एक सवाल छोटा सा कर लूँ कि आपको पता कैसे चलेगा कि ये फाइल है या नाइब फाइल है, ये फाइल है या नाइब फाइल है। मसलन मैं जुमला आपके सामने लिख रहा हूँ जी, छोटा सा जुमला है जी, नासर सईदुन जी, जैद क्या है, फाइल है, श्योर। अच्छा, दूसरा जुमला लिख रहा हूं जरा, नुसीरा जैदुन, दो जुमले लिखे, नसरा जैदुन, नुसीरा जैदुन, जैद रफा में है यहां भी और जैद रफा में है यहां भी, एक जुमले में जैद फाइल है, एक जुमले में जैद नाइ फाइल है, किस जुमले में जैद फाइल है, पहले में, और किस में नाइब फाइल है, इसमें आपको कैसे पता चला कि नाइब फाइल है, फेल से पता चला आपको। बिल्कुल उसी तरह अगर जुमला होता ना हामिद हेल्प्ड, यानी इसी को मैं ट्रांसलेट करता हूं अंग्रेजी में, जैद हेल्प्ड, जैद हेल्प्ड, तो आपने कहा जी एक्टिव वॉइस, और अगर मैं कह दूं जैद वाज हेल्प्ड, पैसिव वॉइस, पता आपको कैसे चला एक्टिव पैसिव वॉइस का, फेल से, वर्ब से पता चला। तो वर्ब पहचान करवाएगा कि फाइल आ रहा है या नाइब फाइल आ रहा है। क्लियर होगी जी बात यहां पर। तो ये था माजी मजहूल, माजी मजहूल के जो तीन स्टेप्स हैं वो जरा दोहरा लें। सवाल किया है जी लाका साहब ने कि इसे नाइब फाइल क्यों कह रहे हैं, इसे हम मफूल क्यों नहीं कह रहे। देखिए, अगर हम इसे मफूल कहें ना तो मफूल तो होता है नसब में, ग्रामर का रूल क्या है कि मफूल नसब में होता है ना, तो ये तो रफा में आ रहा है तो हम इसे मफूल कैसे कह दें। फाइल इसलिए नहीं कह सकते कि एक्चुअली फाइल नहीं है, रफा में फाइल आता है, फाइल हम इसलिए भी नहीं कह सकते। आपको याद है जब हमने इन्ना दाखिल किया था जुमला इस्मिया में, तो इन्ना ने क्या किया था जुमला इस्मिया के मुब्तदा को नसब दे दी थी, तो क्या हमने इन्ना के दाखिले के बाद उसको मुब्तदा कहा था, इन्ना का इस्म कहा था ना, क्यों कहा था, इसलिए कि मुब्तदा तो रफा में होता है, इसलिए उसे अलग सा एक नाम दिया था कि ये इन्ना का इस्म है। सही हो गया ना। तो अब अगर इसे हम मफूल कहते हैं सिंपल, तो मफूल तो होता है नसब में, और फाइल इसलिए नहीं कह सकते कि फाइल ये है नहीं, तो कोई दरमियानी जो राह निकालनी पड़ेगी ना, वो दरमियानी राह ये है कि हमने इसे नाइब फाइल का नाम दे दिया कि है मफूल लेकिन काम ये फाइल वाला कर रहा है। काम कैसे फाइल वाला कर रहा है, यानी फेल की निस्बत इसकी तरफ कर दी गई है, या आप कह लें कि फाइल का स्टेटस इसने इख्तियार कर लिया है। लेकिन माजी मजहूल के स्टेप्स पक्के हो गए अल्हम्दुलिल्लाह आपके। अब आ जाएं जी फेल मुजारे मजहूल बनाएंगे हम, क्योंकि मजहूल, अब मैं इसको यहां पर इस तरह कर दूं कि फेल मजहूल जो है वो माजी भी होगा और मुजारे भी होगा। जुमला हम सिंपल उसी तरह जिस तरह वो माजी में लिया था वही जुमला हम हाल में या मुस्तकबिल में ले लेते हैं। वैसे मैं कहता हूं जी जैद हामिद की मदद करता है, जैद हामिद की मदद करता है जी। ट्रांसलेट करते हैं, पहले इसकी ट्रांसलेशन करें जी। यंसुरु, यानी अब जब आपके सामने आ गया ना करता है, तो आपको पता चला ये फेल है और फेल मुजारे है, फेल मुजारे है, और साथ ही पता चल गया कि फाइल भी जिक्र है, तो आप करेंगे फेल मुजारे मालूम। अब आपका नॉलेज बढ़ता जा रहा है ऐसा था, पहले हमने बात सिर्फ फेल से की थी जी, पहले फेल ही पहचान लिया, अब पता चला फेल माजी है कि मुजारे है, ये भी पता चल गया, और मालूम है कि मजहूल है ये भी पता चल गया। वो कैसे पता चला, फौरन नजर डाली आपने जुमले पे, फाइल मजकूर है तो इसका मतलब फेल मालूम है। हाँ जी, जैद फाइल है और हामिद मफूल, तो यंसुरु ज़ैदुन हामिदन, क्लियर हो गया। अब मैं कहता हूं इस उर्दू जुमले को पहले मजहूल में चेंज करें, जैद जिक्र नहीं किया आपने, हामिद की मदद
کی جاتی ہے ماشاء اللہ اتنی اردو آپ کی ہے، یہ مجھے شکر ہے، مجھے اردو نہیں پڑھانی پڑ رہی، اردو آپ کو آتی ہے ماشاء اللہ۔ حامد کی مدد کی جاتی ہے، اب دیکھیں جی مدد کی جاتی ہے یہ آپ کا فعل ہے، کون سا فعل ہے؟ مضارے اور مجہول ہے، کیسے پتہ چلا؟ فاعل کا ذکر ہی نہیں ہے۔ اور اب یہ حامد کون ہے؟ ہاں اب اسے آپ مفعول نہیں کہیں گے، نہ فاعل کہیں گے، اب آپ اسے نام دے دیں گے، یہ نائب فاعل ہے آپ کا جی، صحیح ہو گیا ماشاءاللہ۔ تو سب سے پہلے کریں جی نائب فاعل جو حامد ہے اس کو فائل کا سٹیٹس دے دیں، یعنی نائب فائل آپ کو پتا رفع میں آتا ہے، تو حامد کو لے آئیں رفع میں، حامدن، اور آپ کے پاس فعل ہے جی ینصرو۔ اب فعل مضارع مجھول بنانے کے سٹیپس جو ہیں وہ نوٹ کر لیں، فعل مضارع مجھول بنانے کے سٹیپس، سٹیپ نمبر ون، آخری حرف کو چھیڑنا نہیں، کامن ہے، اس میں بھی یہی تھا اس میں بھی یہی ہے، آخری حرف کو چھیڑنا نہیں، اوکے، آخری سے پہلے کو چھوڑنا نہیں، اس میں بھی، اس میں بھی آخری سے پہلے کو چھوڑنا نہیں، اس کی حرکت لازمن بدلنی ہے اور اس کی حرکت کر دینی ہے زبر، ماضی مجھول میں زیر کی تھی، مضارع مجھول میں زبر کرتے ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ سٹیپ نمبر تین، صرف، سٹیپ نمبر تین، صرف علامت مضارع پیش سے بدل دیں، صرف علامت مضارع کی حرکت کو پیش سے بدل دیں، اس میں تھا باقی جتنی بھی حرکتیں ہیں سب کو پیش سے بدلنا تھا ماضی میں، اس میں صرف علامت مضارع کی حرکت جو ہے وہ پیش سے بدل دینی ہے، تو یہ کیا بن گیا جی؟ ینصرو حامدن، ینصرو، ینصرو حامدن، حامد کی مدد کی جاتی ہے۔ ہر گھر میں روزانہ قرآن پڑھا جاتا ہے، ہاں جی پڑھا جاتا ہے، یہ فیل ہو گیا، کون سا فیل ہے؟ مضارع مجھول، صحیح ہے، اور نائب فاعل، اب جب بھی فیل مجھول آ گیا اس کا نائب فاعل ڈھونڈے، نائب فاعل کیا ہے؟ قرآن، ماشاءاللہ، اور باقی ہر گھر میں، ہر گھر میں مرکب جا رہی ہے متعلق، اور روزانہ، باقی جو ہوتے ہیں نا جتنی چیزیں متعلق ہوتی ہیں جملے میں، روزانہ ڈیلی، ٹھیک ہے، یہ بھی متعلق ہوگا، صحیح۔ تو ایک نیا پارٹ سا آ رہا ہے، اب اس پہ ساری توجہ آپ کی ہو جائے گی، مجھے پتا ہے، میں بالکل روزانہ کو نکال دوں، جملہ یہیں تک رکھوں گا، ہر گھر میں قرآن پڑھا جاتا ہے، صحیح ہے، لیکن چلے اب لکھ دیا تو یہ بھی بتا دوں گا، چلے جی ٹرانسلیٹ کروائیں، پڑھا جاتا ہے، کرا یکرو ہے نا، تو یکرو تھا آپ کے پاس لفظ، آخری کو چھیڑنا نہیں، پچھلے کو چھوڑنا نہیں، زبر لگی ہوئی ہے لیکن آپ نے مٹانی ہے زبر، زبر مٹا کے پھر زبر لگائیں تاکہ پتہ چلے آپ نے رول اپلائی کیا ہے، اور علامت مضارع پیش والی کر دیں۔ یقرأ القرآن، یقرأ القرآن، قرآن پڑھا جاتا ہے ہر گھر میں، فی کل بیت، کل شئین سے یاد رکھ لیں نا، بس ایک ایگزامپل آپ نے یاد رکھنی ہے، کل شئین، ہر چیز، ان اللہ علی کل شئین، ٹھیک ہے، کل مسلم، ہر مسلمان، طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، یقرأ القرآن فی کل بیت، ہر گھر میں قرآن پڑھا جاتا ہے روزانہ، روزانہ کو اردو میں ہم اور کیا کہیں گے؟ ہر روز، تو ہر روز کی عربی کیا ہوگی؟ کل یومن، کل یومن بن گیا نا، تو اب یہ جو ہوتے ہیں نا متعلق، یعنی یہ بھی آپ کہہ لیں کہ یہ نصب میں آئے گا، کیوں آئے گا؟ یہ انشاءاللہ تعالیٰ ہم پارٹ ٹو میں پڑھیں گے، کل یومن، اس کو کلو یومن نہیں کہیں گے ہم،
फी की वजह से तो कुल्लू कुल्ली हो गया था ना, लेकिन ये कुल्लू से कुल्ला क्यों है? सही है, ये इंशाल्लाह ताला सेकंड पार्ट में पढ़ेंगे। सिर्फ मैं ऐसी छेड़छाड़ आपको पार्ट टू की अहमियत के हवाले से बताने के लिए करता हूँ कि आप ये नहीं समझिएगा कि बस पार्ट वन करने के बाद फारिग। तो मैं अब स्टेप्स पूरे कर देता हूँ जी। इधर माजी के स्टेप्स क्या थे जी? स्टेप नंबर वन आखिरी को छेड़ना नहीं, स्टेप नंबर टू आखिरी से पहले को जेर देनी है, और नंबर तीन पेश हरकत कर देनी है, हर जो भी है वो सबके सब पेश कर देने। सही है। और फेल मुजारे मशहूल के स्टेप्स क्या हो गए जी? आखिरी को छेड़ना नहीं, पिछले को छोड़ना नहीं, जबर देनी है, और स्टेप नंबर तीन सिर्फ अलामत मुजारे पेश वाली करनी है। ले जी, अब अगर मैं वो हदीस वाला टेक्स्ट आपके सामने लिखूं तो इंशाल्लाह ताला तर्जुमा करेंगे उसका इंशाल्लाह। ले जी, अब मैं आपको बताने लगा हूं कि आप माशाल्लाह कितने काबिल हो चुके हैं कि आपके सामने मैं पूरी एक हदीस लिखूंगा और आप उसके एक एक लफ्ज़ को इंशाल्लाह ग्रामेटिकली एनालाइज करेंगे। सिर्फ थोड़ा सा गौर करने की जरूरत है, सिर्फ थोड़ा सा गौर करने की जरूरत है। नबी सलम की हदीस है जी, आपसे उसने फरमाया ला तज अलू। जरा गौर करें, ये कौन सा ला है? नहीं, कैसे पता चला नहीं? मुजारे अखव या मजूम हुआ है, ठीक है ना, मना किया जा रहा है। ला तज अलू, जाला या जलू के मानते हैं बनाना, तो ला तज अलू तुम सब मत बनाओ। बुयूताकुम, अपने घरों को। ये अपने घरों को क्यों तर्जुमा किया? नसब में है, मफूल है। तुम अपने घरों को मत बनाओ, क्या ना बनाओ? एक रिवायत में अल्फाज आते हैं मकाबिरा, और एक में आते हैं जो मैंने रिवायत आपके सामने पढ़ी है, इसमें कुबूरन का लफ्ज है, कब्रें मत बनाओ, कब्रिस्तान मत बनाओ। यानी कब्रें कहाँ होती हैं? कब्रिस्तान में होती है ना, तो घरों को कब्रिस्तान मत बनाओ। इन्ना से आपने फिर दूसरा जुमला शुरू किया, इन्नल बैता, बेशक अल बैता वो घर, अल्लजी, ये टॉपिक भी अभी पेंडिंग है इसमें मौसूल वाला, जो यानी जो का तर्जुमा अब उर्दू मुहावरे के हिसाब से हम तर्जुमा करेंगे। इन्नल बैत अल्लजी, अब तर्जुमा करें जी, इन्नल बैत अल्लजी तुकराउ फीही सूरतुल बकराती, बेशक जिस घर में सूरतुल बकरा तुकराउ पढ़ी जाती है, ला यद खुलुहू, ला यद खुलुहू कौन? शैतान का है, अभी जितना आया उतना तर्जुमा, वो उसमें दाखिल नहीं होता, वो उसमें दाखिल नहीं होता। अब वो कौन है उसको जाहिर किया आपने, ला यदखुलुहु शैतानु, शैतान उसमें दाखिल नहीं होता। अच्छा, अब यहां पर एक छोटा सा पॉइंट शायद आपके जहन में सवाल आ रहा हो, अगर मैं पहुंच रहा हूं कि मैंने कहा उसमें शैतान दाखिल नहीं होता, तो मे के लिए तो फी का लफ्ज होता है, ये सवाल आया किसी के जहन में? नहीं आया। यानी ला यदखुलु हु का है ना, ये नहीं कहा ला यदखुलु फी ही, ला यदखुलु फी ही बैत के लिए, हु की जमीर बैत के लिए ना, घर के लिए नहीं। नहीं देखें, एक मिनट, मैं कहता हूं दखल तू, क्या तर्जुमा? मैं दाखिल हुआ। दखल तू फिल गुरफाती, क्या तर्जुमा? मैं कमरे में दाखिल हुआ। इस जुमले को मैं अरबी में इस तरह भी कह सकता हूं, दखल तू अल गुरफाता,
دخلتو الغرفتا، اس کا ترجمہ بھی یہ ہوگا کہ میں کمرے میں داخل ہوا. اس طرح بھی کہہ سکتا ہوں، اس طرح بھی کہہ سکتا ہوں. فرق کیا ہے؟ فرق یہ ہے، یہ فرق سمجھ لیں، فرق یہ ہے کہ جس جگہ پہ فزیکلی داخل ہوا جا سکے، جس جگہ میں فزیکلی داخل ہوا جا سکے، وہاں پر فی عرب نارملی نہیں لگاتا، ٹھیک ہے نا؟ وہاں پر فی نہیں لگائے گا، وہ ڈائریکٹ اسے ایز اے مفعول کنسیڈر کرے گا. دخلت الغرفہ تھا، دخلت المسجد، دخلت البیت. اب یہ رول کہاں سے آیا؟ قرآن سورس ہے رول کا. میں نے آپ کو آیت سنائی تھی، اب یہ وہ چیزیں ہیں جو مجھے خوشی ہوتی ہے بڑی بتاتے ہوئے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا نا کہ یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربی کی راضیہ مرضیہ فادخلی فادخلی فی عبادی، فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. ایک جگہ فی لگا، ایک جگہ فی نہیں لگا. فادخلی فی عبادی، میرے بندوں میں داخل ہو جا. اب بندوں میں فزیکلی داخل ہو سکتا کوئی؟ فالو کر رہے ہیں نا؟ وادخلی جنتی، جنت میں داخل، جنت میں فزیکلی داخل ہوا جائے گا. تو یہ قرآن سے رول آیا ہے، بات سمجھ میں آئی؟ قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم. ایمان ابھی تک تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا. ایمان فزیکلی داخل ہو سکتا ہے؟ کبھی کسی نے ایمان داخل ہوتے دیکھا ہو کہ وہ جا رہا ہے، ایمان داخل ہو رہا ہے؟ نہیں نا. ہاں مسجد میں داخل ہوتے کوئی دیکھ سکتا ہے، گھر میں داخل ہوتے دیکھ سکتا ہے. جو چیز فزیکلی داخل ہو سکتی ہے اس کے لیے عرب فی نہیں لگائے گا، جو فزیکلی داخل نہیں ہو سکتی اس کے لیے فی لگے گا. بات سمجھ میں آ گئی نا؟ تو یہ ذرا تھوڑا سا میں نے ٹچ دے دیا ذرا اوپر کا تو، لیکن بہرحال مجھے لگ رہا ہے پارٹ 3 بھی ہونا چاہیے شاید، ٹھیک ہے؟ لیکن نہیں، انشاءاللہ دو پارٹس تک ہی رہیں گے. تو ماشاءاللہ جی، لا تجلو بیوتکم قبورن، اپنے گھروں کو قبرستان مت بناؤ. ان البیت الذی تقرأ فیہ سورۃ البقرہ، بے شک وہ گھر جس میں سورۃ البقرہ پڑھی جاتی ہے، لا یدخلہ الشیطان، شیطان اس میں داخل نہیں ہوتا. تو مجھے بتائیے جی، تقرأ فعل آپ کا مجھول ہو گیا، اور اس کا نائب فعل کون ہے؟ سورۃ البقرۃ، سورۃ البقرۃ. تو گویا فعل مجھول پڑھ لیں چاہے آپ، چاہے فعل معروف پڑھ لیں، جملہ فعلیہ ہی بنے گا، فعل سے شروع ہوگا. فعل معروف میں فائل ہوگا اور فعل مجھول میں نائب فائل ہوگا. فائل اور نائب فائل دونوں حالت رفع میں ہوں گے، ٹھیک ہے؟ فائل اور نائب فائل دونوں حالت رفع میں ہوں گے. اب میں آخری بات کر رہا ہوں جی ان کے سوال کے حساب سے انشاءاللہ تعالی، اور اس ٹاپک کو کلوز کرتے ہیں جی انشاءاللہ تعالی. نصر زیدن، زید نے مدد کی. ماشاءاللہ سب کو کلیئر ہے زید نے مدد کی. کیسے پتہ چلا زید فائل ہے؟ حالت رفع پتہ چلا. اور نائب فائل کیوں نہیں ہے؟ فیل بھی دیکھا آپ نے، کیونکہ فیل کی ڈائی سمپل ڈائی ہے جو آپ نے پڑھی ہوئی ہے، فعلا کی ڈائی ہے، صحیح ہے؟ اچھا جی، آپ نے ترجمہ کیا اس کا کہ زید نے مدد کی. اب ذرا ترجمہ کریں جملے کا. نصارا، اس نے مدد کی. اب فائل کون ہے؟ یعنی نصر زیدون کی انگریزی کیا ہے؟ زید ہیلپ. اور نصرہ کی؟ زید ظاہر، ہی ضمیر. زید ظاہر، ہوا ضمیر. اوکے، اب آئیں جی. جی نصرہ زیدون کیا ترجمہ ہے؟ زید کی مدد کی گئی، یعنی انگریزی میں کیا کہیں گے؟ زید واز ہیلپڈ.
अब अगला जुमला लिख रहा हूँ, अगर ये आपने ट्रांसलेट कर दिया तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरा जो मकसद था वो हल हो गया। नुसरा यानी अंग्रेजी में क्या कहेंगे? He was helped. Zaid नाइफाइल और हुआ जो इसके अंदर है वो नाइफाइल, नाइफाइल आ गया। तो जब नाइफाइल हुआ आ गया तो इसका मतलब है कि जमीर भी नाइफाइल हो सकता है। जब जमीर नाइफाइल हो सकता है तो इसका मतलब है नुसरा की गर्दान हो सकती है। नुसरा, नुसरा, नुसीरू, नुसीरत, नुसीरता, नुसिरना, नुसिरता, नुसिरतुमा, नुसिरतुम, नुसिरती, नुसिरतुमा, नुसिरतुन्ना, नुसिरतु, नुसिरना, नुसिरतु, आई वॉज हेल्प्ड, नुसिरता, यू वर हेल्प्ड, नुसिरती, यू वर हेल्प्ड। बात समझ में आ गई ना? बस वही है कि सिंपल, वही जो जुमला फेलिया पढ़ा था ना सिंपल, मैं उसे बस रिवाइज कर दूं कि जुमला फेलिया फेल प्लस फाइल, फाइल या जमीर है या जाहिर है। ये था आपका एक्टिव वॉइस में। पैसिव वॉइस में क्या होगा? फेल से जुमला फेलिया शुरू होगा, फेल प्लस नाइबुल फाइल, नाइ फाइल या जमीर होगा या जाहिर होगा। अगर नाइ फाइल जाहिर होगा तो गर्दान से सीखा नंबर एक और सीखा नंबर चार लगेगा। ये आपके सवाल का जवाब। जमीन को पैदा किया गया, जुमला ठीक है? और तुम्हें जमीन को तखलीक किया गया, पैदा किया गया जी। एक्टिव वॉइस है, पैसिव वॉइस है? पैसिव वॉइस है जी। नाइफाइल, जब भी पैसिव वॉइस हो तो नाइफाइल ढूंढना है आपने। नाइफाइल कौन है? जमीन। तो अल अर्थ, अल अर्थ को क्या कहना है आपने? अल अर्थ कहना है। अब मुझे बताएं ये नाइफाइल जाहिर है ना? जाहिर है ना? तो मुजक्कर है कि मोनस है? मोनस है, लिहाजा सीहा कौन सा आएगा? चौथा, ठीक है। तो खलाका, खलाका, खलाकू, खलाकत, तो यहां पर कौन सा लगेगा फिर? खोले का तिल अर्दू, खोले का तिल अर्दू, जमीन को पैदा किया गया। इन्होंने सवाल किया है कि मैंने मदद की नसर तू, तू मैं। अब ये कहना चाह रहे हैं कि इसमें फाइल मैं हूं और मैं जुमला के कहना चाहता हूं कि मेरी मदद की गई, मेरी मदद की गई, तो मैं इसमें वो रूल्स कैसे अप्लाई करूं कि आखिरी को छेड़ना नहीं, पिछले को छोड़ना नहीं। ये कह रहे हैं ना आप, सही है ना? तो देखें बात सीधी सी है। मैंने कहा है कि वो पहला सीघा जो है ना, पहला सीघा पकड़े, नसरा वाला सीघा पकड़े, आपने पकड़ा जी नसरा, उसमें वो रूल्स अप्लाई किए फेल मजूल बनाने के, क्या बन गया? नुसरा। अब आप अपने आप को लाएं उसमें, अब आप देखें कि आप जो नाइफ फाइल है वो जमीर की सूरत में है, तो वह तेरहवा सीघा है, और तेरहवा सीघा नुसरा से कैसे बनेगा? नुसिर तू, नुसिर तू, वो इस तरह बनेगा। यानी अगर आप इस पे वो अप्लाई करेंगे ना कि आखिरी को छेड़ना नहीं, पिछले पे जेर लगानी है, तो वो अजीब ही लफ्ज बन जाएगा कुछ। यानी आपने जब भी फेल मारू से मशहूल बनाना है तो पहले सीघे को फोकस करना है, पहले सीघे को फोकस करना है। इसलिए मैंने कहा था पहले सीघे के आखिरी अर्थ को छेड़ना नहीं है, उसे पिछले को छोड़ना नहीं है, और बाकी को जो है वो पेश लगा देनी है माजी में, ठीक। इसी तरह कुरान मजीद में देखें बेशुमार एग्जांपल्स हैं। ये मुझे खुलिकत से याद आ गया, हमने सूरतुल गाशिया की आयात की थी, आपको याद होगा कि अफला यंजुरूना इलल इबली कैफा खुलिकत, अफला यंजुरूना, क्या वो नहीं देखते इलल इबली ऊंटों की तरफ, कैफा खुलिकत के उन्हें कैसे तखलीक किया गया। अब खुलिकत लगा हुआ है, खुलिकत के अंदर नायबुल फाइल कौन है? खुलिकत हिया, वो हिया किस तरह जा रही है? अल इबिल की तरफ। व इलस समाई कैफा रूफियत,
रुफियत मोनस आसमान की तरफ गया, व इलल जिबाली कैफा नुसीबत, नुसीबत पहाड़ों की तरफ कैसे उन्हें काटा गया। हिया की जमीर जा रही है गैर आकिल की जमा के लिए। व इलल अर्दी कैफा सुतिहत, और जमीन की तरफ के कैसे उसे फैला दिया गया। अल्लाह ताला ने सूरह अनफाल में इरशाद फरमाया, इन्नमल मोमिनून लजीना इजा जुकिरल्लाहु, जुकिरल्लाहु मोमिन तो वह है कि जब अल्लाह जिक्र किया गया, जब अल्लाह जिक्र किया जाता है तो वजिलत कुलूबुहुम उनके दिल डर जाते हैं। व इजा तुलियत, तुलियत तुलिया तुलिया तुलियु तुलियत, व इजा तुलियत अलैहिम आयातुहु, और जब उनके सामने उसकी आयात तिलावत की जाती हैं तो ज़ादत हम ईमाना, उनका ईमान बढ़ जाता है। रमजान आने वाला है, क्या फरमाया अल्लाह ताला ने, या अय्युहल लज़ीना आमनू, या अय्युहल लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु, रोजे तुम पर फर्ज कर दिए गए। कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अललज़ीना मिन कब्लिकुम, जैसे कि तुमसे पहलों पर फर्ज किया गया। तो कुतिबा देखें कुरान मजीद में पैसिव वॉइस चूंकि मौजूद है और एक पूरा टॉपिक है। अब आपको शायद समझ भी आ रहा होगा कि इन टॉपिक्स को मैंने आखिर में क्यों रखा हुआ है, सही है, ताकि आप अब भाग ना सकें। यानी शुरू में पढ़ाया था तो आपने निकल जाना था, लेकिन अब आखिरी चार लेक्चर रह गए हैं तो अब आपका भागना बनता ही नहीं है, सही है ना। तो आप मजबूरन आएंगे चार दिन और इंशाल्लाह कुछ ना कुछ सीख के जाएंगे। तो ये था जी हमारा फेल मजहूल, बाकी प्रैक्टिस ही है इंशाल्लाह ताला। जितनी हम करेंगे कोशिश करेंगे कॉन्सेप्ट क्लियर करें, अपना कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो इंशाल्लाह ताला हमारे लिए आसानी होगी। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला मज़ीद इसमें हमें मेहनत करने की हिम्मत करने की तौफीक अता फरमाए। ये जो सवाल आप कर रहे हैं ना, इससे मुझे खुशी ये हो रही है कि इसका मतलब है आप इस टॉपिक को समझ रहे हैं। अगर मैं सिर्फ बोलता रहता और आपके सवाल ना होते तो मुझे परेशानी होनी थी कि आपको कुछ समझ नहीं आ रहा, बस आपने सारा मेरे पे छोड़ दिया। तो अब आपके सवालों ने मुझे हिम्मत दी है कि माशाल्लाह आपको कुछ समझ आ रही है तो आपके सवाल पैदा हो रहे हैं। तो सवाल बहुत ज़रूरी हैं, तो करते रहा करें, इसमें सबका भला हो जाता है जी। तो बस इंशाल्लाह ताला। इन्होंने कहा वो नुसीबत जो सीधा इस्तेमाल हुआ है वो क्यों है, जिबाल मोनस है, जिबाल जबल की जमा और गैर आकिल की जमा, गैर आकिल की जमा के लिए ज़मीर भी वाहिद मोनस आएगी, सिंपल सी बात, ठीक हो गया जी। ले जी सुभानकल्लाहुम्मा वबिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका वअतूबु इलैक।